Good evening, dosto. So, it's Monday evening today. Aaj we are into the day 10 of the Bankroll Challenge. Few day 10, 10 days ho chuke hain. Ye Bankroll Challenge itna lamba jayega iski umeed nahi thi. But here we are into day 10. Still holding our ground, still trying to approach the 10,000 mark. So we started the Bankroll Challenge. I quick recap main deta hun for people jinhone pehle ki nahi dekhi hain. We started this Bankroll Challenge. Goal was ki 2000 rupees se 10,000 rupees apan jeetne ki koshish karenge. We had some rules which we have been following. So until day 6, everything was looking very good. At some point of time, day 6 pe we reached 9,000. Bankroll 9,000 bhi ho gaya tha. But uske baad we ran bad. And day 6 ke end mein aur day 7 mein we didn't do too well. And we actually came back to 3,000. Very close to where we started. So un 2 din ke baad se we have been trying to recover. Get back to slowly grind it all back. So let's see how we are doing after 9 complete days. So I'm gonna load the graph. Let's have a look ki what does the graph say. So after 11,615 hands, we have 15082. So the bankroll is 7082, and thoda sa we are running bad. Let's look at the graph in terms of the graphical representation of what has been going on. So start slow thi, kafi slow thi actually. 6,000 hands mein we were very close to zero. But then things started working our way. Yahan pe jaake we were very close to 9k. But then uske baad ye bahut bada downfall hua apna. But we have managed. Yahan pe agar main zoom karke dikha sakta hoon. To yahan pe apan aage the. Uske baad we have tried to recover. So this is where things are looking at the moment. And the plan for today will be to play some 5-10, and agar 5-10 ki action kam hai, then we will play some 2-5. Aaj ke din mein tournaments apan koshish karenge ki na khele. If someone has any questions, please feel free to type them in the Twitch chat. Agar koi ye video replay pe dekh raha hai on YouTube and you have some questions about hand, so the best way to clear your doubts would be to type in the timestamp. Matlab at the rate, agar maan lo 2 minute 10 second pe ho raha hai, to at the rate 0 to 10 karke likha, and then type in your question and I'll try and get back to you as soon as possible. So koi bhi question ho, I'm here to help you guys with how I think. And agar main kaise sochta hu ye tum logo ko thoda sa samajh aaye, ya main kaise khelta hu tum logo ko agar main thoda sa samjha sakta hu, then you can use that information and apply it to your games as well. So that is the goal here. So agar kisi ko koi doubt hai, koi question hai, to apne andar mat rakhe raho, because agar khud ke paas rakhe rahenge, kai log hota hai ki question poochne se bhi bahut zyada sharmate hain, yaar main poochunga, what if I look silly, right? To us cheez se kabhi sharmao nahi. Koi bhi cheez maine bhi jo mujhe aata hai wo maine bhi seekha hai, right? Wo main kahin se pehle se seekh ke nahi aaya tha. So main roz apne aap ko I feel ki I am doing a lot of silly things. So jo log hesitant hote hain ki mujhe sawal poochne se pehle unko hichkichahat hoti hai, kyunki main is cheez se waqif isliye hu kyunki mujhe bhi kai baar hota tha jab main apne European coaches ke saath stable mein padhta tha, to mujhe lagta tha oh shit, ye log itne smart hai, main kuch puchunga to bewakoof to nahi lage, wo hasenge ki yaar India se bachcha aaya hai 17 18 saal ka, ye kya pooch raha hai, right? To ye cheeze rehti hain, aur mujhe lagta tha ki agar main khul ke ye sab cheeze poochu to agar main pooch leta to mera wo time bach jata, main 2 hafte baad soch ke pooch raha hu, apne doston se pooch raha hu. So this is something which I always tell, like learning kisi cheez ko agar seekhna hai to always try and ask very good questions. Jitne acche question apan puchenge utne acche answer apne ko milenge. So agar koi bhi doubt hai dekhte live agar dekh rahe ho, to you can ask on Twitch. Live generally best way hai because to and fro samne ho sakta hai, but if you are watching this on a replay or on YouTube, then feel free to drop a comment and I'll get back to you. That being said, let's get rolling. It's day 10, we are at 7,000, and it would be a good day to run good. Higher stakes are wapas khel rahe hain 5-10, so aaj acha run karna should be sweet. So let's try and do that.
बट ये ऐसी चीज़ें जो अपने कंट्रोल में नहीं है. अपने कंट्रोल में ये है कि अपन अच्छे डिसीजंस लेते हैं, उसके बाद जो होगा वो अपन स्वेट करेंगे. सो लेट्स गेट इनटू इट, लेट्स गेट इनटू सम एक्शन. एंड आई विल लोड सम टेबल्स एंड व्हाइल आई एम डूइंग दैट लेट्स प्ले सम म्यूजिक. आज 5-10 की ज्यादा टेबल्स लग नहीं रही हैं कि चल रही हैं, विच इज नॉट ग्रेट. मेरे को चाहिए था कि टेबल्स चल रही हों, बट जितनी है उनसे काम चलाएंगे. तो ये 5-10 टेबल है एंड ज़िबिन इस टेबल पे है. इस टेबल का नाम है हंस. क्या वेलकम गाइस, आई एम जस्ट गोना गेट टू द चैट इन 2 मिनट्स. जल्दी से मैं इन सब चीजों को सेट कर लेता हूँ. Titles and stuff. Okay. Table 2 will be Malaysia. ओके तो टेबल 1 हैज बीन सेट, टेबल 2 सेट हो चुकी है, दिस इज 2-5, टेबल 3 ये टेबल 5-10 है, विच इज गुड. Table 4 will be the replayer. Oh yeah. And table 6 will be. ओके थोड़ा सा चेंज गाइस करना पड़ गया था मेरे को, बिकॉज 5-10 की टेबल्स चल नहीं रही थी. सो आई हैव टू चेंज द टाइटल्स ऑफ एवरी टेबल, विच इज अ लिटिल बिट ऑफ वर्क, बट इट्स फाइन. सो टेबल 1 इज 5-10, विच इज गुड. टेबल 2 इज 2-5, विच इज गुड. यहाँ पे भी फ्लॉप टॉप पेयर, रिवर 2 पेयर, यहाँ पे वी आर गोइंग टू बेट फॉर सम वैल्यू. एंड एक कॉल आ चुकी है, विच इज नाइस. ओके ग्रेट, दिस इज 2, दिस इज 5-10, 3 टू, ये हो गया रीप्लेयर अपना. एंड यहाँ पे ज़िबिन के अगेंस्ट व्हील ओपन. ऑलराइट, लुक्स लाइक वी आर सेट. लेट्स सी हु डू वी हैव इन द चैट. लेट्स सी चैट में कौन कौन है अपने साथ. टॉप पेयर यहाँ पे वी आर गोइंग टू चेक कॉल. मरन सेज हाय, हेलो, नमस्कार, गुड इवनिंग, होप वी विल फिनिश द चैलेंज टुडे. आई होप सो. मेरा 3000 दूर है, तो आज या कल में हो जाना चाहिए, अनलेस वी रन वेरी बैड. बट यू नेवर नो यार, अगर बुरा रन हो गया तो वी कांट से क्या होगा. बट लेट्स होप वी रन गुड.
Oceans and Earth in the chat says hello, hello, welcome Oceans. एंड यहाँ पे अपन ने ए सेट ओपन किया फ्लॉप पे हाफ पॉट मारेंगे ओपनिंग द एस फॉर सूटेड अंडर द गन एंड आई विल क्विकली पोस्ट ऑन माय सोशल मीडिया दैट वी आर लाइव डे 10 वाओ इतना लंबा ही हो जाएगा मुझे आइडिया नहीं था And table 2 pe we are trying to squeeze with our ace jack, get the snap call. 3-bet pot on queen, 9-3. Yahan pe we want to be picking bigger sizes. And I think ace jack won't fit into a bigger size. So we'll start with a check. On the turn. I think we'll keep checking and go from there. Showdown to open showdown pe ace 10 type ke hands jeet rahe hain. We lose to 4s and 5s. Yeah, I think value to kisi se mil nahi rahi hai, kisi worse hands is so. Okay. He had ace 10, fair enough. Ace 10 is no good. Plus, इस बंदे को अब हम टैग देंगे कि वो वाइडर है. हम स्क्वीज कर रहे हैं और वो ace 10 ऑफ नहीं फोल्ड कर रहा. So he is likely a player जो ज़्यादा फोल्ड करने में बिलीव करता है नहीं. Zip in 3 bets, ace 8 suited is gonna be a call. Interesting stats, size bhi iska Zibin ka interesting edge. It goes a little smaller. So, agar once he goes smaller, then basically main suited stuff fold kar nahi sakta. Queen 9-3 pe ace set of clubs is gonna be a fold. Yeah. This seems fine. Okay, and Twitter पे post कर दिया मैंने, nice. So Jack 9 से अपने को fold मिल गया, which is good. यहाँ पे Ace Queen off, I think we have to 3-bet get it in sometimes versus Ashwathama. I think 25% करूँगा, yeah. I'm gonna have to 3-bet this time. Ashwathama snap calls, which is a little. इससे अपने को थोड़ा सा वरी करना चाहिए सीबी ट्रिपल वन सीबी फोर टाइम्स वन 29 सेज डू यू प्ले एमटीज इन पोकरस्टार्स आई डू ऑन द इंडियन क्लाइंट आई डू यूजली द बिगर बाइन इवेंट्स दो सो हाई रोलर्स ऑन थर्सडे इज व्हाट आई यूजली प्ले जैक 6-7 आई एम गोना हैव टू चेक फोल्ड दिस फ्लॉप आई थिंक एट दिस Stack depth and versus the player type as well. Is board pe like iske jo worst hands hai jo call karte hai pre-flop like 8-9, 10-9. Those hands se bhi main fold kara nahi paunga. Uske alawa pocket pairs like 4s, 5s, 6s. Those are not gonna fold on jack 6-7 as well. So, it sucks but
हमने कोशिश करी थी प्री फ्लॉप पैसा अंदर डालने की, बट लाइक ही हैज टू ब्लफ अ हैंड लाइक किंग 10 एस 10 यहां पे, एंड आई डोंट थिंक दैट्स हैपनिंग इनफ, सो वेरी इजी फोल्ड. CB says hello, welcome CB. Sikki24 says hey Sharad, you were talking about your stable, how does one get into those? So jo main stable jisme tha wo usne ab Indians ko lena band kar diya because we can't play on PokerStars.com, so we can't get into those, but Indian stables pe we can try. I'm not sure Indian stables mein kya scene hai or kya requirements hai, but मेरे को ये पता है कि इंडिया में कई स्टेबल्स हैं, सो वो ऑप्शंस ओपन है अगर अपने को ट्राई करना है तो. सीबी यस आई डू प्ले एमडीटीज, द थिंग इज वी आर ऑन अ 3 मिनट डिले, सो समटाइम्स आपके क्वेश्चन पे जब तक मैं आऊंगा तब तक 3 मिनट, वी आर ऑन अ 3 मिनट डिले, सो 3 से 4 मिनट का डिले हो सकता है बिफोर माई आंसर्स कम टू यू, सो प्लीज बेयर विद अस. डिले होना ज़रूरी इसलिए क्योंकि अगर मैं रियल टाइम विदाउट डिले स्ट्रीम करूँगा तो जिन लोगों के अगेंस्ट मैं खेल रहा हूँ वो लोग विल फोल्ड 5-6 सूटेड बिकॉज ऑफ द 4x ओपन साइज. तो अगर डिले बहुत कम है तो जिन लोगों के अगेंस्ट मैं खेल रहा हूँ वो आके मुझे स्ट्रीम स्नाइप कर सकते हैं, राइट? सो पोकर ऐसा गेम है कि अगर ओपोनेंट के कार्ड्स गेस करने का ही गेम है और वो अगर सबको पता चल गया तो आई वोंट विन एनीथिंग, आई जस्ट कीप लूजिंग, so that's there. And high stake cash games, हाँ high stake cash games खेलता हूँ. Mesmeric Nikhil in the chat as well says hey welcome Nikhil, good evening. Queen do suited will fold. एक टेबल और शुरू हो गई है 5-10 की विच इज ग्रेट, प्रिंसिपिया नाम है टेबल का. ओके सो यहां पे वी ओपन एंड गेट डॉम्ड इनटू, आई थिंक वी विल स्टार्ट विद अ कॉल एंड ऑन दिस टर्न I'm going to start with a check. And here, river straight, can I get value? I think I can. Is bande ke against? Ki flushy hoga iske betting range mein. Yaar, abhi itti reads nahi hai ki pata ho ki aisa net hai ki flushy jam kar raha hai. Yeah, this sucks. Yeah, the flush. Unfortunate, very unfortunate. अगर ये फ्लश ड्रॉज रॉन्ग डोंग कर रहा है तो मेरे को देन आई शुड रेज हिज फ्लॉप डोंग, इसलिए प्लेयर टाइप पता होना किस ओपोनेंट के अगेंस्ट खेल रहे हो बहुत जरूरी. मेरे पास यहाँ पे कोई रीड नहीं थी तो आई थॉट ही इज अ काइंड ऑफ गाय हु माइट हैव मोर वन पेयर हैंड्स और पेयर हैवी रेंज है जो ये पॉट कर रहा है क्योंकि स्ट्रेट ड्रॉस तो मेरे पास है यानी रन्स अवे विच सक्स मोर. विलियम द 7-8 सूटेड दिस टाइम. डूम 1-2-3-1-2 इन द चैट, वेलकम डूम. फ्लॉप ट्रिप्स नाइस. And trying to get tricky versus this guy, but he doesn't bite the bait. Close spot hai yahan pe river pe, like I get it, straights or flushes khule hain aur wo pot bet kar raha hai to raise generally hame karna nahi chahiye straight ke sath, but I just felt he is the kind of guy jo 6-9 10-9 kind of hands के साथ भी यही कर रहा होगा. Yeah, इसके साथ enough bluffs होंगे. तो I decided कि jam is gonna be higher EV than calling. Is gonna have higher EV than calling. Of course, जब उसके पास flush है तो I look silly because मेरे को लगा flush होने के बाद why flush when once the flush gets there on the turn why is he
Why is he checking? So, checking, giving me a free card. So, yeah, but you never know. Jaisa ki main yahan galat hoon. And next time, iske against. अपन फ्लॉप से ही रेस कर देंगे, फ्लॉप से ही उस पे प्रेशर डालेंगे. एंड आई थिंक इसी वजह से अपने प्लेयर्स की कैटेगरी पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है मेरे ओपिनियन में, क्योंकि एक ही हैंड को हम लोग बहुत वैरायटी तरीके से खेल सकते हैं. 10-8 कैन बी अ रेज ऑन द फ्लॉप, कैन बी अ जैम ऑन द फ्लॉप, इट कैन ऑल्सो बी अ कॉल ऑन द रिवर. सो इट ऑल बॉइल्स डाउन टू अपने को लगता क्या है, अपना ओपोनेंट कैसा है. अगर नेट है तो रिवर कभी, अगर नेट है तो रिवर कभी रेज नहीं है. 8 ऑन किंग 10 5 विल बी अ चेक बैक. दो लोगों के अगेंस्ट अपन दो लोगों से फोल्ड करा नहीं पाएंगे. एंड किसी वर्स हैंड से हमें कॉल मिल नहीं रही है, तो इट्स आई थिंक द प्लेस शुड बी टू ट्राई एंड लुक फॉर अ शोडाउन. जितनी जल्दी शोडाउन पे जा सकें उतना बेटर है हमारे लिए. एंड वर्सेस अ पॉट साइज ऑन द रिवर, आई थिंक फोल्ड ही करना पड़ेगा. डायमंड्स ना होना बुरा है, उसके पास ज्यादा डायमंड्स रह जाते हैं. सो इजी फोल्ड आई बिलीव. And yeah, blind versus blind spot where we river the king. And I'm gonna try and go for thin value. Let's see, milega ki nahi. Let's see, milti hai ki nahi. Yeah, we get raised. 7x kind of range ke against. होने चाहिए हम लोग, बट इसका 8968 भी होगा. हाउ ऑफन इज ही ब्लफ रेजिंग अस दो इज द क्वेश्चन. अगर कभी ब्लफ रेज नहीं कर रहा है तो दिस बिकम्स अ इजी फोल्ड. नाइनटीन टू विन 60, सो तीन में से एक बार हमें सही होना है. तीन में से एक बार इसका ब्लफ होगा, आई थिंक होगा. A7 इज फाइन. A7 के अगेंस्ट वी आर सपोज टू लूज. पोकर जोकर जे आर इन द चैट एज वेल, वेलकम जे आर, सेज गुड लक बड़ी. थैंक यू जे आर. जुबिन आवर फ्रेंड इन द चैट सेज गुड लक, सॉरी, वेलकम जुबिन, ऑल द बेस्ट जुबिन. अपनी अपने साथ एक दो टेबल्स पे है, यहाँ पे जुबिन इधर है विद 200 बिग्स विच इज नाइस. ऑल द बेस्ट फॉर टुडे जुबिन. व्हाट इज द मिनिमम बैंकरोल रिक्वायर्ड टू क्रश 2550 कैश गेम्स इन पोकरस्टार्स? मिनिमम बैंकरोल रिक्वायर्ड टू क्रश मतलब क्या है? बैंकरोल से क्रश थोड़ी करते हैं, स्किल से क्रश करते हैं. व्हाट इज द मिनिमम बैंकरोल रिक्वायर्ड टू प्ले 2550 वुड बी, आई वुड से 100 बाइन तो एटलीस्ट होने चाहिए. तो जो भी स्टेक्स खेलना चाहते हो उसका मैक्स लिमिट जो है उसको इनटू 100 करो मेरे हिसाब से. बट आई थिंक क्वेश्चन थोड़ा सा गलत फ्रेज है कि व्हाट इज द मिनिमम बैंकरोल टू क्रश 2550 या क्रश 100-200. ऐसे नहीं होता, बैंकरोल से थोड़ी क्रश होगा. ओ बॉय, यहाँ पे अपन ने एएसआई ओपन किया, फ्लॉप पे क्वार्टर पॉट बेट मारी, टर्न पे टू पेयर हो गए हैं. एंड बड़ी बेट्स करेंगे. स्पेशली निकल से ब्रो, टेक्निकल लैंग्वेज में हमें समझ नहीं आता ये डोंग का मतलब क्या. डोंग का मतलब, डोंग का मतलब, ओ शिट, मैं कैसे समझाऊं डोंग का मतलब. डोंग का मतलब प्लेयर जो थोड़ा वीक है ब्रो, जो
फन के लिए खेल रहा है, हू इज प्लेइंग पोकर फॉर द फन ऑफ इट, या टेक्निकली उतना साउंड प्लेयर नहीं है, इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू गेट एट. What is the minimum bankroll required to comfortably play high roller MTTs? जितना bankroll खेलना है उसके 200 times, MTTs के लिए 100 times, 100 times cash games के लिए. So अगर 5000, this is 2550 का question था कि 2550 cash games खेलने हैं तो max 100 binds, 100 big blinds कितना हुआ? 5000 रुपये. So 5000 into 100 is the bankroll you need to play 2550. मेरे हिसाब से इसका मतलब ये नहीं कि उससे कम में खेल नहीं सकते, खेल तो अपन 5000 से भी सकते हैं, right? बट कम्फर्टेबली खेलने के लिए कि सो दैट वी नेवर गो ब्रोक, और इसको बैंकरोल मैनेजमेंट अगर प्रॉपरली फॉलो करना है तो 5 लाख होना चाहिए. दैट इज़ वॉट आई थिंक एंड दैट इज़ वॉट्स अ कंजर्वेटिव अप्रोच ही है. बट अगर 1 लाख से 2550 खेलना है तो वो भी खेल सकता, कोई मना नहीं करेगा. मछुआरा इन द चैट एज वेल, मछुआरा सेज हेलो सॉडी गुड लक फॉर टुडे. मछुआरा भी अपने साथ किसी टेबल पे आल, क्विकली पुल इट फॉरवर्ड बट लेट्स लुक इट किंग्स के साथ अपने को यहाँ क्या करना है. आई थिंक बड़ी बेट शुड बी द प्ले. मछुआरा का है, मैंने मछुआरा को देखा था, ओ मछुआरा यहाँ पे है. सो फ्रेंड ऑफ स्ट्रीम मार्क करना पड़ेगा मछुआरे को. एंड किंग्स पे अपने को फोल्ड मिल गया फ्लॉप पे. किंग्स पे अपने को फोल्ड मिल गया फ्लॉप पे, विच इज नॉट ग्रेट. ये फोल्ड नहीं चाहिए था, बट व्हाट कैन वी डू, अब मिल गया तो कुछ कर नहीं सकते. बट बेट करना जरूरी था, सबके स्टैक जो लेने थे. पॉट साइज बेट के अगेंस्ट वील कॉल वंस and start folding turns. 9 eye flush draw usually great nahi hoga. Amazing turn though. Ah shit, ye pot size bet ke against main ro raha hu. Bada open ended bhi hai to call karni hi padegi and get there on the river and we are going to jam. And he has 5-6, nice. So यहाँ भी open king 6, small blind calls. I think छोटी bet से start करेंगे versus this guy. And raising the a6 suited blind versus blind. Flop top pair versus this guy, we are gonna start with a check. And CB says, bro, I need, oh boy, what a turn. 4-5 से हार ना जो इसकी रेंज में, मे बी ऑफसूट कॉम्बिनेशंस भी हैं सारे. सो 16 कॉम्बिनेशंस से हम हार रहे हैं. सो वील स्टार्ट, वी वोंट स्टार्ट ओवर पॉटिंग वट एवर बिकॉज कई कॉम्बिनेशंस हैं जिनसे वी आर बिहाइंड. वी गेट द फोल्ड दो विच इज़ ग्रेट. 6s यहाँ पे ओपन किया, फ्लॉप किंग 3-4 विद अ फ्लश ड्रॉ. इस बोर्ड पे अपन सोचते हैं क्या करना चाहिए. I think fold is the best. CB says, bro, I need poker training. Do you provide one-on-one training sessions? मैं थोड़ी से one-on-one training करता हूँ. But it depends on what stakes do you play and stuff. अगर एकदम basic level पे हो तो it won't be worth your time. But अगर mid stakes खेलते हो then we can work something. Send me a message on Facebook and we can speak about it. 4x कर रहा है Zibin. I think 25% 3-bet करेंगे. इस टाइम इट विल बी अ कॉल एंड नो लक. वी डोंट फ्लॉप अ सेट. CB says, ओके गॉट इट ब्रो, आई एम न्यू टू पोकर नाउ. आई अंडरस्टैंड टू प्ले 2500 आई नीड 2.5 लाख का बैंक रोल. एग्जैक्टली. एंड ये मैं बहुत बहुत ज़्यादा रेकमेंड करूँगा बिकॉज इसका मैं एग्जाम्पल देता हूँ. कल मैं किसी को समझा रहा था ये आइडिया कि पोकर में द अमाउंट ऑफ मनी वी कैन विन इज वे लेस इम्पॉर्टेंट देन द अमाउंट ऑफ मनी वी हैव. सो इसका एग्जाम्पल मान लो ये है कि 10 लाख अगर हमारे पास हैं
तो बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम 10 लाख से जीरो ना जाएं, 10 से अपन 20 चले जाएं, वो उतना रेलिवेंट नहीं है. क्यों? बिकॉज जीरो से वापस 10 आने के लिए अपने को बहुत मेहनत करनी पड़ जाएगी. इट विल टेक अस लाइक 2 ईयर्स और वट एवर, आई डोंट नो वट द टाइम फ्रेम इज, बट इट विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम इज द पॉइंट. बट 10 से 20 करना, इफ यू आर स्मार्ट वी कैन गेट देयर. सो फॉलोइंग बैंकरोल मैनेजमेंट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. यहाँ पे लिम्प रेज पे यूजली फोल्ड है, बट साइज इतना छोटा है कि वी कांट फोल्ड. सो ये बैंकरोल मैनेजमेंट फॉलो करना इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. बहुत इंडिया में, मतलब पोकर में इतने लोग हैं जिन्होंने पोकर ट्राई करा है एंड दे कुडंट बिकम प्रो. वाई? बिकॉज उनकी हैबिट्स या उनके वेज द अप्रोच पोकर आर नॉट स्मार्ट. हमेशा, और बहुत और चीज़ों में भी यार, ये मतलब कॉमन नॉलेज है, इंडिया में लोग शेयर्स में पैसा हारते हैं. क्यों? बिकॉज दे आर नॉट स्मार्ट. उनको लॉन्ग टर्म वो नहीं, ईवी नहीं सोचते. उनका वट एवर हो सकता है, वहाँ भी बैंकरोल मैनेजमेंट स्मार्ट ना हो, मे बी उनका डाइवर्सिफिकेशन स्मार्ट ना हो, ऑल दैट स्टफ. सो किसी भी चीज़ को शुरू करने से पहले उसमें कोशिश ये करो कि वी अंडरस्टैंड कि गेम फंक्शन कैसे करता है. जो लोग गेम के टॉप पे हैं वो क्या चीज़ें फॉलो करते हैं, एंड देन हर बंदे से कुछ ना कुछ सीखो जो अपने को समझ में आ रहा है. जैसे व्हेन आई स्टार्टेड आउट प्लेइंग पोकर, तो मैं आई यूज टू लुक अप टू लाइक 10-20 पीपल, और हर बंदे से मैं रिलेट करता था कि अच्छा ये इससे क्या सीख सकता हूँ, उससे क्या सीख सकता हूँ. यहाँ पे वी आर गोइंग टू 3-bet 9s 30%, 3-bet 9s 70% एंड जैम 30%. यहाँ पे दिस विल बी अ 3-bet. And shit, flop, king, queen, 7, just have to... ज़्यादा playability है नहीं with this SPR. We are basically trying to get the money all in pre. But on this flop, we'll have to check fold. चेक, फक, चेक करके भी मैं हार रहा हूँ. या वील चेक. हाँ डैम, इजी फोल्ड ऑफ कोर्स, इजी फोल्ड, कांट डू मच. इस टेबल में एक इंटरेस्टिंग हैंड हुआ. वी ओपन जैकेट सूटेड, स्मॉल ब्लाइंड से कॉल आई. वी बेट द फ्लॉप, ही कॉल्स टर्न, वी बेट हाफ पॉट, फिर कॉल किया उसने. रिवर 9, वी चेक बैक बिकॉज यहाँ पे चेक रेस पड़ सकती है, प्लस वी डू लूज टू किंग क्वीन एज वेल, एंड ज़्यादा वर्स हैंड हमें कॉल करेंगे नहीं. यानी शोज क्वीन 9 ऑफ जो प्री फ्लॉप कॉल कर रहा है. सो इट्स वे आउट ऑफ लाइन एंड उसको टैग चेंज करेंगे. मैंने उसको गलत टैग दिया हुआ था. फिर let's see what you have. CB says thank you sir, no problem. CB, you are welcome. Poker joker jay says gandu bet, kahan pe hui gandu bet aaye, kahi to hui hogi. Poker brat raises 3.5, 25% 3-bet all in jaunga is bar fold. Arjun Shetty, hello my friend. Arjun says what's up, sorry just going for a run after bursting on the 550 Kyo bubble, will join you in a while. Oh wow, that's great. Bubble Hoke is going for a run. Amazing. This is something we all can learn from. Good stuff. Murthy underscore 24 says stars ID Murthy 24. Awesome. Kahan pe hai Murthy? Let's see. Let me see. Isi table pe hai kya Murthy? Nahi, Murthy nahi dikh raha hai. But we'll be on the lookout. Leading the bet in post flop from out of position is called dong bet. Yeah. Usko dong bet kehte hain, ekdam correct. Fours versus Dira 21. 50% bet karenge and probably barrel off karenge. Control the fate now, I control the flow.
Yep, we are going to barrel off. Oh boy. अब तो और इजी हो गया, इररेलेवेंट हो गया. Now it becomes a snap jam, but नहीं भी खुलता तो मैं जैम करने वाला था. इस बोर्ड पे we need some triple barrel bluffs and this is one of the better ones. इस स्पॉट में वील स्लो प्ले द एसेस वर्सेस पेन प्रोवाइडर. वी ओपन ही थ्री बेट्स, वी आर गोइंग टू कॉल. फोर बेट करूंगा तो अपने ब्लफ सारे छोड़ देगा, प्रॉब्लम ये है. सो वी आर गोइंग टू ट्राई एंड ट्रैप एंड यहाँ पे ही फोल्ड्स द रिवर विच इज फाइन. 18 की बेट है. इस बेट के अगेंस्ट अपने को रेज जनरली करना नहीं चाहिए, अपनी रेजिंग रेंज होनी ही नहीं चाहिए इस रेन इस बेट के अगेंस्ट. सो वील कॉल. An easy call. He has ace king drawing dead. An ace king here. We are going to make it 12. And we stack pain provider, which is great. Which is great. We stack him there. यहाँ से raptor pieces आ गया. Wow. ये क्या हो रहा है? हमने आईएसओ किया एंड राप्टर कॉल्स. एंड किंग जैक 10 बोर्ड पे वील स्टार्ट विद अ चेक. चेक करूं कि 40% बेट करूं. आई थिंक वील स्टार्ट विद अ चेक. Versus this size. Versus this size, it's very interesting. I think this size, I guess I'm gonna just rip it in. Yeah. I think I can rip it in because ये इस size से करना क्या चाह रहा है. He is trying to wow force. What the fuck? What the hell? What the hell was that? Holy shit! Holy shit! What was that? What? What? What the hell was that, guys? यहाँ पे river पे. We check back the flop with ace jack and what a check back it was. Dono hand ye replay karenge. Usse pehle force dekhte. Force se maine flop jam kyun kiya? Uska reason ye tha ki ye bande ki bet ye keh rahi hai ki ye is flop pe bet karke turn check back lega. So it's looking to me as a bet which wants to buy a showdown. Basically hands which have some kind of mediocre medium strength hand basically, which doesn't want to check back the flop and doesn't want to see big bets on the turn and stuff. So that's why I went for a jam and again interesting spot aa raha hai. Button opens, ye min click. Three bet hai, we'll call. And gonna start with a call.
great turn. Check. Oh damn. Damn guys, wow, what the hell does he have? Problem is ki jack khul gaya to ye banda ruk kyun nahi raha if he has aces or something. But uske upar koi reads hi nahi hai mere paas. Wow. I think I just have to crack all. Very close to the top of my range, 9s and 8s. Maybe 8s mera best hand hai. I have to call. Aces is good. Aces ke against apan haarenge, that is fine. Sucks ki aces ko usne triple barrel kara. Looks like a genius though, but of course he runs into one hand jisse main value dunga wahan pe. Usually mere paas jack x se alawa aur koi hand value milne nahi wali. Atul says, good luck KRD, I joined as well. When I had plans on going on a date, I'm sitting and playing. When I had plans on going on a date, I'm sitting and playing cash with you, what the fuck? Kya ho gaya bhai, date ko kya ho gaya? Date should be the priority. Ye to chalta rahega apan, I'll be there. I hope ladai nahi hui hai. So if you like spending time with me, then I'll take that. That's a compliment. I'm gonna raise this limp. But I hope koi ladai ki wajah se nahi hai. Oh, yeah. I have gotten these messages ki logon ne apne office se chutti liya just to see me stream because they like my face. So agar aisa kuch hai, toh I understand that. That is something jo reasonable hai. I think good decision bhi hai. Main agar opposite shoes mein hota, toh main bhi yahi karta. Atul says, fuck my life. Have fun. Cheers Atul, yahan pe we are going to 3.5 jayenge. Ten deuce three pe. I think bada play, badi bet karna should be the play. Aces ko chota ja sakte hain. Turn pe the wheel thoda sa size down. Excellent river. Value le ki all in jaye. All in hi jana padega. I think all in looks weaker. In sub spots mein kai bar bahut lucrative bhi hota hai ki you want to go for a small bet, but agar bluffs ke sath all in jayenge aur value ke sath small jayenge to people will start exploiting us. So we need to make sure ki we are balanced. Balance bole to jin hands jaise apne bluffs ko khelenge waise hi value hands ko khelo. Jaise value hands khelenge waise hi bluffs ko khelo. When he overpots the turn, when he pots the turn, I think jam should be the player. Two flush draw hai. Raise karta hu. I think jam pe shayad apne 8x fold kar sakta hai. 8x to shayad nahi karega, but yeah, I think raise is better. Let's see, usko stack karke apna profit ho gaya hai. Guys, let's look at the graph. The profit is a 7259, so we are back. Yeah, is spot me. I'm going to 3-bit. I'm going to 3-bit jam 40% and not 40. I'm going to 3-bit jam 30% and fold 30%. Yeah, this time it becomes a fold, unfortunately. Baki time and 3-bet kar the non all in size. Open 7s here. Mm.
फोल्ड ही है बट इस साइज के अगेंस्ट कैसे छोड़ू। वैसे निखिल से ब्रो तूने रचित 27 सेज मैंने भी छुट्टी ली है आज सर। आई थिंक फकिंग आज ये लोग मेरे को बेवकूफ बना रहे हैं। आज किसी ना किसी चीज की तो छुट्टी है लोग। कौन मस्ती मत करो गाइस प्लीज। एक्चुअली छुट्टी लिया तो सच बोलो। हाँ ये बंदा क्या कर रहा है मुझे पता नहीं बट एक भी ब्लैक कॉल करनी पड़ेगी। 10-9 ओके नाइस। हाँ सच में छुट्टी लिया तो आई विल गिव यू अ फ्रेंड टैग। अगर कोई मेरी स्ट्रीम के लिए छुट्टी ले रहा है तो आई लाइक द आइडिया। आई विल गिव यू अ फ्रेंड टैग बट अगर कोई मेरी मस्ती ले रहा है तो आई डोंट लाइक द आइडिया। आई विल गिव यू एन एनिमी टैग प्लीज। जब मैं स्ट्रीम कर रहा हूं तो बहुत मुश्किल है पकड़ना। अभी ट्रोल गया है इसने सच्ची में छुट्टी लिया। बट अगर एक्चुअली छुट्टी लिया है देन थैंक यू वेरी मच। आई होप आई कैन गिव यू और प्रोवाइड यू सम काइंड ऑफ वैल्यू एंड यू कैन यूज दैट एंड टर्न दैट इनटू अ प्रॉफिट और समथिंग। इसलिए यहाँ पे ओवरलिम करेंगे। निखिल सेज पहले सिक्सेस ऑन क्या है फ्लॉप फोल्ड गया क्या है फ्लॉप पे कॉल ही है यहाँ पे किंग है बोर्ड पे उससे कैसे कॉल कर सकता हूँ मैं सिक्सेस के साथ एंड डूसेस वी रेज ऑन ओ बॉय इल फोल्ड रेज थे यहाँ पे बट रिवर यहाँ पे वी रिवर दिस रिवर टू पे एंड इस हैंड के साथ एक्चुअली आई एम गोइंग टू 3x पॉट। एसेस आए थे वी रेज्ड एंड एवरीवन फोल्ड्स। ये बंदा 20 बिग ब्लाइंड से 100 डी की बिग ब्लाइंड पर रेस कर रहा है तो इसको पनिश करने का समय आ चुका है गाइस। वी विल पुट हिम ऑल इन। इट्स अ फ्लिप अहेड ऑन द टर्न एज वेल एंड वी होल्ड नाइस। मेस्मेरिक निकल से सो मेनी पॉकेट्स। चलो इसी बात पे एक और दिखाता हूं। ये देखो एक और पॉकेट्स डैम राइट। थ्री बेट करेंगे 11 इस बोर्ड पे वेन ही बेट स्पॉट। आई थिंक मेरे को अपना एसेक्स भी फोल्ड करना ही है। कुछ नहीं कर सकता मैं यहाँ पे जस्ट हैव टू फोल्ड। लुक्स वेरी वेरी टाइट टू बी फोल्डिंग बट उसकी पॉटिंग रेंज में ज्यादा वर्स हैंड्स है नहीं तो हैव टू फोल्ड। एंड किंग्स के साथ वी बेट caught a pot and when we get raised I think this is going to be a very easy fold I think. Jacks yahan pe call better call hai compared to kings. Kyun? Kyunki jacks ke sath we block ace jack which is his likely value betting combination but kings ke sath we don't block anything we actually block some of his bluffs with king jack and stuff so not saying uska king jack as a bluff hai. And we check king, we open king jack off, pain provider calls, flop pay, we'll check raise to 2x pot versus his flop float. And we punish them for calling wide versus us. And same thing with aces king. I'll do it with 10x plus. Ke sath bhi karunga, so basically he is in so much pain. He doesn't know what to do versus me. And yahan pe we are going to 3-bet. Ace king to 13. Mesmeric Nickel says, ये profits दिखाने वाला कौन सा app है? Is it a HUD? Yes, it's called Poker Tracker. On table 2 पे we open, Ace Queen, Zip in 3 bets, Santosh, 4 bet jams and this will have to be a fold.
Yes, Nikhil, इस ऐप को कहते हैं पोकर ट्रैकर 4. सो Zibin has likely has a bluff, I believe. And this will be a good note to take. इस hand को note बनाएंगे कि इस size के against भी Nikhil के पास bluffs हैं. Okay, good to know. Good to know, Nikhil. Good to know, Zibin. Nikhil ne 3-bet bluff nahi kiya. Acha, ye actually kafi acha isliye because usko us bluff karne ke liye 15 big blind haarne padna hai. So usko samajh nahi aa raha ki wahan 3-bet bluff nahi karne chahiye, but check this yahan pe king queen off. We are going to raise. Guys, profit अपना हो चुका है 7360 मतलब 9300 के पास हैं यहाँ पे we want a club and यहाँ पे we flop top pair and multi-way pot I think we'll start with a big bet ये सब diamond होगा थोड़ी छोटी चला जाता इसके साथ भी थोड़ी छोटी जा सकता हूँ and यहाँ पे club तो आया नहीं है Pain provider की bet जरूर आ गया है. It's gonna be a fold. JR says आज streamers day है, just like Republic Day, but not dry day. यहाँ पे फिर 3-bet पड़ गई है. धीरा से will fold, okay. And pain provider has started copying our race size, opening for 5x. But problem ये है bro कि you can copy the size but ये कैसे पता है कि post flop कैसे खेलना है उस size को open करने का वो तो figure out करा नहीं so be careful copy करना अच्छा है but अगर post flop implementation नहीं पड़ा है then be careful क्योंकि बड़ी mistakes हो सकती हैं because you'll be playing big SPR pots जैसे कि ace king में pain provider ended up running into our aces तो उसने यार जो I'm just saying to be careful मैं ये stakes खेल के यहाँ से निकल जाऊँगा but like this is a spot where we there'll be 4.5x and he 3-bets to 15 and इस बोर्ड पे ट्रिपल बैरल कर दिया एस किंग जो कि मेरे हिसाब से मैं एक्चुअली नहीं बताऊंगा मेरे हिसाब से कैसा है बट या पॉइंट आई एम ट्राइंग टू गेट एट इस टर्न वाओ ओवरपॉट जैम एस किंग नो हार्ट्स पॉइंट ये है कि चीजें कॉपी करना इज इन द बेस्ट आइडिया कैसे मैं सॉडी को देख रहा हूँ ये जो कर रहा है यही कर लूंगा ये आइडिया अच्छा है बट अगर उसको एग्जैक्टली कॉपी करोगे तो सही नहीं है वाई बिकॉज यू डोंट नो कि मैं पोस्ट फ्लॉप कैसे खेल रहा हूँ यू डोंट नो मेरी ओपनिंग रेंजेस क्या हैं तो अपनी वही रेंजेस पे स्टिक कर लिए और 4x करने लगे 6x करने लगे तो यू लर्न इनटू अ लॉट मोर प्रॉब्लम्स तो इंस्टेड ऑफ टेकिंग द पॉइंट अवे दैट ओके बिकॉज सॉडी इज 6xing आई ऑल्सो 6x द पॉइंट यू शुड बी टेकिंग अवे इज कि ओके सॉडी इज रेजिंग वाइड What kind of range can I open for a bigger size? How does my opening range change if I have to open for a bigger size? Why is Saudi opening a bigger size? What are the advantages of opening a bigger size? How does rake come into picture? ऐसे सोचना है. So yeah, free info information है मुझे काफी बार बोला गया कि Rex के hands मत review करा करो, but I think you're smart. You have a lot of potential. So use that information, play around with it and see if you can find something that increases your win rate to something around 15-20. And 10-9
साइन ऑफ यहाँ पे इजी कॉल होगी. ओके यहाँ पे पोकर ब्रैड 3.5x की रेस के साथ कॉल करेंगे, थोड़ा वीकर प्लेयर है. फ्लॉप पे चेक फोल्ड होगा. 1090 साथ टर्न पे वी पिक अप, गट शॉट भी आ गया है. वील चेक सब ब्रेक हो गया है. Sometimes it can be good as well at showdown. चेक कर लो सब लोग क्या बदतमीजी है. No. Showdown नहीं लेने देंगे, पनिश करेंगे लोग हमें. Easy fold. Pain provider river. Interesting. Interesting. Raises river and that guy folds. Ko actually. ज़्यादा fold वहाँ करने नहीं चाहिए. Deuces. Shinchan calls. We flop the deuce. Start with a bigger bet. Keep betting and yahan pe we have kings. Kid within ke against. Kings pe mil gaya fold. And we'll check the river. Going to have to check and fold. Oh, bach gaya. Nine, okay. Deera raises with 3-bet nines and little Tommy cold calls. So nines mere yahan pe aren't looking that great actually. And I'm going to check if he bets the river. I was gonna fold. Ah, does he have? Can I get value from 8s and 7s? Wow, I don't think so. I'll check. Let's see. Yeah, 10s. Wow, so I saved. I saved some money there. Paint Rider says we'll work on it. Cheers, bro. Zubin says, Zubin ka ek bahut acha question hai. Let me get to it. Ek baar ye 10 open kar do and. यहाँ पे 6 फील कर ले. Zibin's question is कि ओ बॉय दोनों जगह टॉप पेयर. एस किंग 8 पे रेंज बेट करनी है जो कि करेंगे एंड यहाँ एस किंग 4 पे विल चेक कॉल द I think we'll try and go for some value. And we do get value. Table 3 pe bhi A6 se saath we get value, which is nice. So Zibin says, why is 3-bet bluff not the right play there? Oh,
आई डिडंट मीन टू से कि थ्री बट ब्लफ राइट प्ले नहीं, ऑफ कोर्स ब्लफ होने चाहिए, बट किस फ्रीक्वेंसी में होने चाहिए ये यू हैव टू फिगर आउट. मैं इसका आंसर नहीं दे सकता कि क्या हैंड से थ्री बट ब्लफ करना चाहिए, बट जिस फ्रीक्वेंसी में तुम कर रहे हो वो इज नॉट गोना फाइव जेर. आई थिंक आई एम गोना कॉल. जिस फ्रीक्वेंसी से अभी मेरे को दिख रहा है तुम कर रहे हो दैट इज नॉट ऑप्टिमल इन माई ओपिनियन. बट क्या ऑप्टिमल होनी चाहिए, क्या हैंड्स करने चाहिए, दिस इज समथिंग दैट यू विल हैव टू फिगर आउट योर सेल्फ. यहाँ पे वील कॉल I'm actually gonna jam this time, guys. Yeah, my RNG says jam. This was gonna be a jam 25% of the time, and it says jam. Har bar isko call nahi kar sakte. Kabhi kabhi jam bhi kar sakte. Especially versus guys who are isolating wide. You'll have enough ace 10, ace queen, 8-9 suited and stuff. Unfortunate or unlucky ho hai ki usne aces kings dikha diye ho ya bada pair dikha diye. We look like a fool. Ace king is great. We are in great shape versus that hand. Looking good on the turn and we hold. Safe to say apna bankroll challenge khatam ho gaya hai. Oh no, abhi bhi 140 door hai. 140 door hai. Oh boy. So it's 3-betting the ace jack here. 10-9 we open. Is king jack flop aaya here? I think it's board where we want to bet half pot. Get the fold which is nice. Yahan pe 10-9 ke saath the guy donks the flop, so we call on the turn. I think raise doesn't make much sense, so we have to call. It's obviously unfortunate run out. I think on the river versus that size we have a clear raise. Okay, we are 80 bucks away. 80 bucks away from pain provider says ki 5k ala jeet ke aayu at 10k. Almost there, man, almost there. Let's see graph kya keh raha hai. It says we are at oh, we are there. 8067, nice. So we are going to sit out everywhere. Basically, guys, looks like our bankroll challenge is complete. King 10 wala hand khelenge. We'll actually check back because we don't want to play a big pot here. Oh, nice. Turning the nuts is great. It's lovely. Action, Dede, please. Please, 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 please. We'll bet small. I think maine pichle bankroll challenge se jaldi actually finish kar diya. On this river, I think 4x pot. Cool call. Call. Fold, which is fine. So we sit out. Jaldi se I'll show ki kaise apan sit out hue hai yahan pe. Her table se we have sat out, guys. I think it's GG bankroll challenge. It's GG. I'll quickly leave the tables, guys. This is amazing. This is amazing. Finally, we are at a point jahan pe bankroll challenge khatam ho gaya hai. Boom! Itni khushi mujhe 1 lakh ke kisi bande ko stack karta ho na utni nahi hoti. But 10 din small stakes khel ke ye bankroll challenge khatam karne mein jo khushi ho rahi hai wo unreal hai. And ek aur beautiful cheez bhi ho rahi hai. I'll show you my graph. Ki we have 8117 in profits. That means the bankroll is at 10,117. 10,000 se 100 zyada ho gaya. It took us 12,028 hands. And the beautiful thing is ki aaj jab apne din start kiya tha, tab we were running behind EV.
अपन 10 NL में बहुत बुरा आ रहे थे, बट वी रैन सन रैन टुडे. सो अगर अपन आज के सिर्फ ग्राफ देखते हैं, लेट्स लुक एट टुडे क्या हुआ. सो आज अपने को 1700 जीतने चाहिए थे, बट वी हैव वन 3K. विन रेट अपना 27 का होना चाहिए था, बट अपन 60K विन रेट से जीते. सो ऑलमोस्ट क्लोज टू डबल आज जीते हैं. सो दिस इज वॉट यू आर स्पीकिंग अबाउट एट वेन वी स्टार्टेड. कई बार क्या होता है कि लाइक अपने साथ इनिशियली 2-3 दिन जो इस बैंकरोल चैलेंज के थे, वी डिडंट रन गुड, वी आर रनिंग वेरी बैड. वी आर ट्राइंग टू गेट द मनी इन अहेड ऑलवेज, बट फॉर सम रीजन और द अदर कुछ ना कुछ उल्टा सीधा हो रहा था. बट वी हंग इन, वी केप्ट ग्राइंडिंग एंड हेयर वी आर. आज के दिन, आज का दिन हैज बीन प्रीटी इनसेन. आई थिंक 1 घंटे हुआ है, विच इज वियर्ड कि 1 घंटे में अपन ने खत्म कर दिया. 3000 प्रॉफिट 1 दिन में, 1 घंटे में कभी नहीं हुआ आज तक की. मिनिमम शॉर्टेस्ट स्ट्रीम शायद 2.5 घंटे की रही है, एंड मिनिमम मैक्सिमम प्रॉफिट 2000 का रहा है. सो टुडे हैज बीन वे अमेजिंग. आई थिंक होली शिट, ये तो मैंने उम्मीद ही नहीं की थी. वाओ, आई एम सो हैप्पी गाइस, आई एम सो हैप्पी टू बी एबल टू फिनिश दिस. दिस वॉज वेरी ब्रूटल. लेट्स लुक एट अ ग्राफ विदाउट द इंफॉर्मेशन बॉक्स एंड स्टफ. सो ये अपना ग्राफ है. दिस इज आवर इंफॉर्मेशन बॉक्स. ओवरऑल आवर विन रेट हैज़ बीन 9.41 एंड प्रिटी हाई विन रेट एट 5 NL 10 NL. 20 का और 13 का एक्चुअली थोड़ा कम है, ये 25 के आसपास कर सकता हूँ मैं अगर मैं फोकस्ड होके खेल रहा हूँ, बात नहीं करना कर रहा हूँ एंड स्टफ. लूजिंग एट 2 NL विच इज़ फाइन. 1 NL में 8 का विन रेट से जीत रहा हूँ. यस, आई थिंक इट्स ग्रेट एक्चुअली, लुक्स फाइन. सो यस, आई होप आई हैव आंसर्ड ऑल द क्वेश्चन सो फार गाइज. दिस इज गोना बी इट. दिस इज कॉल्ड जी बैंकरोल चैलेंज. आई थिंक अब मैं अपनी लकी जैकेट, मैं घर से पहन के आया था अपनी लकी जैकेट. सो आई थिंक आई कैन रिमूव माई जैकेट नाउ. इसका आई थिंक इस जैकेट ने अपना पर्पज सर्व कर दिया है. जो इस जैकेट का काम था वो पूरा हो चुका है. सो इट्स ग्रेट, इट्स लवली. हेम्पा इज सेज कॉन्ग्रेट्स. थैंक यू वेरी मच हेम्पा. इट्स बीन अ सिक ग्राइंड. आई वॉन्ट टू सी द ग्राफ अगेन. हाउ मेनी हैंड्स डिड यू प्ले? 12,000 हैंड्स 10 NL से नीचे इज अ लॉट ऑफ ग्राइंड फॉर मी. होपफुली वी विल गेट टू सी सम मोर हाई स्टेक्स एक्शन इन द फ्यूचर. आई एम येट टू डिसाइड कि वट डू आई हैव टू डू नेक्स्ट. आई एम येट टू डिसाइड वट डू आई हैव टू डू नेक्स्ट. मे बी 10K to 50K, मे बी 10K to 100K. गाइस प्लीज़, अगर किसी के पास कोई सजेशन है तो लेट मी नो. ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपन आगे क्या करें, बिकॉज एक बार वैन वी स्टार्ट देन वी आर लुकिंग एट 1 महीना करना ही पड़ेगा, राइट? बिकॉज नेक्स्ट चैलेंज इज गॉन बी बिगर, बिकॉज मैंने आज तक उतना बड़ा कोई करा नहीं है. सो नेक्स्ट चैलेंज से आई एम गोइंग टू बी ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा. अपने से उम्मीदें ज़्यादा होंगी, बिकॉज 2 बैंकरोल चैलेंज करे थे अपन ने, दोनों ख़त्म कर लिया है. एंड लास्ट बैंकरोल चैलेंज मैंने हार्ड लक टू यू सेज कॉन्ग्रेट्स ब्रो. थैंक यू सो मच हार्ड लक टू यू. जे आर सेज जी जी कॉन्ग्रेट्स. थैंक यू वेरी मच जे आर. फनी जे 123 सेज कॉन्ग्रेट्स मैन. थैंक यू सो मच फनी. जे आर सेज हैश टैग दारू. आज तो दारू बनती है एक्चुअली. आई स्टॉप ड्रिंकिंग गाइस. जिम की वजह से यार, जिम की वजह से पी नहीं सकते. मेरे को 3 महीने हो गए, बट यार आज अगर मैं पी रहा होता तो आज दारू पक्का. बट आई एम गोना ऑर्डर सम पिज़्ज़ास टुडे. चीट चीट मील खा सकते हैं आज. सो दैट्स व्हाट आई एम गोना डू. आई एम सो हैप्पी. डैम यस सर. मेरे को एक चीज़ गाइस चेक करनी है. इफ यू लुक एट द ग्राफ, इट्स इज 12,228 हैंड्स में अपन ने ख़त्म किया. मैं अपना लास्ट बैंक रोल चैलेंज देखता हूँ कि अपन को कितने हैंड्स लगे थे. सो लास्ट हैंड 12,043. ओ वो लास्ट बैंकरोल चैलेंज से 15 हैंड्स पहले अपन ने खत्म कर दिया. और इश्यू डी गई, मैं नोट कर लेता हूँ. पिछले बार 12,043, इस बार 12,028. सिक गाइस. तो अगर ये मतलब दिस इज एन ऑब्वियस थीम कि 12,000 हैंड्स लगेंगे 5x मल्टीप्लायर के लिए,
वो भी इसलिए मे बी मेरा Zibin says, I had KQ suited there and players behind me were very call friendly and I didn't want to play multiway with that hand. Is this thought process right? I think thought process right but 4x race ke baad king queen suited. Ye ek hand ko bata deta hu king queen suited. I think king queen suited ko you don't want to 3-bet fold. And when I open, let's say agar maan lo yehi maine 10 big blind open kiya hua, you don't want to make it 30 and have to fold, right? So agar main 10 open kar raha hu, you can, your play is to either fold or call. That's what I think is the right play versus my open, you should be just calling your king queen suited. Ye sab main isliye bata sakta hu kyunki main 10 angle pe tum logo ko milne nahi wala hu. Agar if you want to know how do I play 100 NL, so you'll have to get into my play. I don't know guys, I think only way is ki jo log daily khel rahe ho, make a routine, make a group. Jin logon ka game tum log respect karte ho, unka ek group banao and try and study it together. That's the best and only way to improve, I would say. That मैं usually ऐसे इम्प्रूव करता हूँ. सो यस, स्टडी, हैव अ स्ट्रेटजी प्लान विच इज बेटर दैन योर ओपोनेंट्स एंड यू शुड डू वेल. किंग क्वीन सूटेड आई वुड बी कॉलिंग देयर एंड आई वुड बी फोल्डिंग एट सम फ्रीक्वेंसी. आई थिंक 75% कॉल, मे बी 50-50 कर सकते हो, 50% कॉल 50% फोल्ड. इन पोजिशन हो तो मे बी 75% कॉल और 100% कॉल. रैंडमाइज करो, रैंडमाइजिंग इज द की. इफ यू वॉन्ट प्ले हाई स्टेक्स, जस्ट रैंडमाइज एवरीथिंग. खुद को भी नहीं पता होना चाहिए कि मेरा प्ले क्या है. लाइक जैसे पेन प्रोवाइडर के साथ एक हैंड में मैं कॉल्ड प्री फ्लॉप विद एसेस. अभी तक किसी ने स्ट्रीम में देखा ही नहीं होगा कि मैंने एसेस शायद ट्रैप किया है पीछे. यूजली आई एम अगेंस्ट ट्रैपिंग अलॉट बट उस टाइम कर लिया. सो ऑलवेज हैव हैंड्स इन योर रेंज जहाँ पे पीपल वोंट गिव यू क्रेडिट फॉर दोज हैंड्स एंड द ओनली वे टू डू इट इज टू रैंडमाइज अलॉट. सो दैट्स देयर. वन लास्ट टाइम गाइज, लेट्स लुक एट द ग्राफ. Overall win rate is 9.41. Anything above 5 is great. Anything above 8 is crushing it. Or 9 is obviously sweet. Kuch issues hai isme ki is win rate ke baad. Effectively this win rate is something like isme se 2. Like iska 70% win rate maan sakte hai because of some other stuff. But yeah, I think 9 is pretty good. I would say 12,000. थाइस हैंड, यू वन 90% ऑफ हैंड एंड बाकी स्टैट्स उतने रेलिवेंट नहीं है. दिस इज द ग्राफ. ओनली थिंग आई एम अ लिटिल सैड अबाउट इज द रेड लाइन. अगर ये 0 से ऊपर होती तो मैं और ज़्यादा खुश होता, बट बाकी नंबर्स आर फाइन. आई थिंक ये रेड लाइन इसलिए नीचे बिकॉज आई एम नॉट प्लेइंग, ऑब्वियसली आई एम नॉट प्लेइंग माई गेम. 4x रेस कर रहा हूँ. पोस्ट फ्लॉप प्लेएबिलिटी उतनी नहीं है पोकर. इन स्टेक्स में पोकर खेलने से ज़्यादा अपना हैंड भिड़ाना है, ओपोनेंट्स की टेंडेंसीज को एक्सप्लॉइट करना है. तो वो ज़्यादा हो रहा था, इस वजह से द रेड लाइन इज गोइंग बिलो. बट इफ़ यू कैन गेट दैट रेड लाइन टू अबव 0 और एनीथिंग अबव लाइक एनीथिंग एट अ स्लाइट वर्टिकल एंगल, मे बी 10 degree ग्राफ हो सकता है. अगर वो लाइक अभी -15 है, आई डोंट नो, दिस इज -15 degree ग्राफ और व्हाटएवर, बट इफ आई कैन गेट दैट टू एनीथिंग इन प्लस इट्स प्रीटी ग्रेट. एंड अच्छी चीज़ ये भी है कि ईवी इज एक्चुअली मिल गई हैं, विच इज़ गुड बिकॉज यहाँ पे क्या था. अगर ये एरिया अपने ग्राफ का देखो कि मेरी ईवी बहुत है और मैं ईवी से कितना नीचे रन कर रहा हूँ, 3,000 नीचे. जब बैंकरोल चैलेंज में स्टार्टिंग बैंकरोल 2,000 का है तो 3,000 बिलो ईवी रन करना इज सो पेनफुल, राइट? दिस इज़ अ 1,000 हैंड सैम्पल स्ट्रेच वेयर वी आर जस्ट रनिंग लाइक शिट. सो या, दिस इज अ टेस्टमेंट कि कई स्पॉट्स में देखो ईवी मिली है आके. लेट्स सी कहाँ कहाँ मिली है. At 600 hands EV was correct. At 6700 hands EV is met. At 8000 hands EV met. At 9000 hands EV met. At 12000 hands EV has met. So इसका मतलब ये जितना जीतना चाहिए और कितना जीत रहा हूँ वो मिल जाता है ultimately. So if you are running bad, बहुत ज़्यादा उसके बारे में मत सोचो. Eventually if you play long enough तो वो EV मिलेंगी ही मिलेंगी. So the only thing you want to be focusing on is कि अपन जो plays बना रहे हैं वो कैसे हैं. जब तक अपन प्लस ईवी प्लेस बना रहे हैं, बैड रन, छोटे सैंपल का बैड रन उतना मैटर नहीं करता. तो ये चीज़ें बोलने बहुत अच्छा लगती हैं. जब मैं स्ट्रीम कर रहा होता तो मैं भी गाली देता हूँ. तो आई नो कि ऑब्वियस फैक्ट है कि हर बंदे के साथ इमोशंस ऐसे आएंगे एंड देर इज़ नथिंग रॉन्ग इन दैट. उसको अपन कितनी देर तक होल्ड करते हैं ये डिसाइड करता है. अगर मैं बोलूँगा ओ फक बैड बीट है एंड नेक्स्ट मिनट आई एम प्लेइंग फाइन, इट्स गुड.
बट अगर मैं बोलूँगा फक बैटरी मिल गया, उसके बाद आई स्टार्ट टिल्टिंग, आई एम नाउ लाइक फोर बेट जैमिंग हैंड्स लाइक एस टू सॉफ्ट एस टू सूटेड, तो दैट्स नॉट गोना वर्क आउट वेल फॉर मी. सो आई इन बैंकरोल चैलेंज का लॉट ऑफ पर्पज ये भी है कि ये चीज़ दिखाओ, देखने को मिलती है कि हाउ डू यू हैंडल बैड बीट्स एज वेल. लाइक आई तो मेरे को क्लियरली याद है कि पहले बैंकरोल चैलेंज भी और इसमें भी फर्स्ट टू डेज वर लाइक रिडिकुलसली पेनफुल फॉर मी. सो जस्ट द फैक्ट कि ये सब इवेंट हो जाता है नाइट्स, इट्स या इसका मतलब ये है कि उन दिनों जो मैं गुस्सा हुआ था, जो मैं दुखी हुआ था, दैट वॉज यूजलेस, होने का कोई पॉइंट नहीं था. सो दैट्स इट गाइज, आई एम गोना कॉल इट अ स्ट्रीम फॉर टुडे. हेम्पाई इज सेज 10K to 100K, ऑलराइट नोटेड. सिक्की 24 सेज कॉन्ग्रेट्स, थैंक यू सिक्की, एंड थैंक यू एवरी वन हु ट्यून्ड इन एंड स्टक विद मी सो फार. जिन्होंने मेरे यूट्यूब वीडियोज़ देखे हैं, यूट्यूब वीडियोज़ पर कमेंट किया है, उनको भी अ बिग थैंक यू. मैं उन लोगों से वन टू वन उतनी बात नहीं कर पाया हूँ बिकॉज यूट्यूब पे यूजर नेम्स कुछ ऐसे थे जो मुझे समझ नहीं आया उस बंदे का नाम क्या है. यहाँ पे ट्विच पे यूजली आई नो कि लोग कौन है, उनके कैरेक्टर कैसे हैं, राइट. ये समझ में आ जाता है कि एवरी डे वंस यू मीट. यूट्यूब में एक कमेंट में इतना पता करना मुश्किल है. तो अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो, आई वुड, अगर पॉसिबल है, अगर इंटरनेट ऐसा है, तो आई वुड एनकरेज यू कि एक बार पोकरस्टार्स का ट्विच चैनल को, जब भी हम लोग लाइव हैं, ट्राई एंड ज्वाइन इन, ट्राई एंड से हेलो. जस्ट अगर शर्मा रहा है कोई, कई लोग ऐसे भी हैं मुझे पता है, व्यूअर्स देखते हैं वो कमेंट नहीं करते, तो शर्माओ नहीं प्लीज. सिर्फ जस्ट टाइप हाय एंड गो फ्रॉम देयर. कुछ डाउट है, आस्क फॉर इट, गो फॉर इट. कोई क्वेश्चन है तो डोंट हेजिटेट, उस क्वेश्चन को बोलो. अगर पूछोगे तो हो सकता है 10 सेकेंड के लिए बेवकूफ़ लगो, बट अगर नहीं पूछोगे तो ज़िंदगी भर बेवकूफ़ रहोगे. तो नेवर बी अफ्रेड ऑफ लुकिंग लाइक अ फूल इफ़ यू आर ट्राइंग टू लर्न समथिंग. इट्स ओके, आई लुक लाइक अ फूल एवरी डे आई थिंक. कोई YouTube पे अगर देख रहा है, कोई क्वेश्चन है, तो उसको मन में मत रखो, उसको पूछो, कहीं पे कमेंट करो. मुझसे नहीं पूछना है तो किसी अपने और दोस्त को जिससे यू लुक अप टू, तो पूछ सकते हो कि शरद ने ऐसे क्यों खेला, ये उसका कहने का मतलब क्या है. सो दैट्स इट गाइज, आई थिंक इट वॉज गुड फन. मैं खुशी हूँ कि जल्दी खत्म हुआ, इट वॉज पेनफुल. मैं बाद में अपना सोच जाता है यार मैं कितना बैड रन करता हूँ, ये वो फलाना दिमाग है, बट अच्छा है फाइनली आई रन लाइक सन रन. नाइस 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 नाइस. अब आई कैन यूज रन लाइक सॉडी. मैंने सोचा था रन लाइक सॉडी हैशटैग कभी यूज ही नहीं करना है, प्रे फॉर सॉडी करूंगा. होली शिट, प्रे फॉर सॉडी एक्चुअली बहुत स्ट्रॉन्ग है. फक, आई नीड टू स्टिक टू दैट, आई नीड टू स्टिक टू प्रे फॉर सॉडी, दैट इज नाइस. एनीवे, आई थिंक दिस वाज स्वीट एंड मेरी ट्रीट होगी ये पोलो. दिस इज अ रेयर पोलो फ्रॉम एन अफ्रीकन विलेज जो कि मैंने सेव करी हुई थी फॉर द डे आई फिनिश द बैंकरोल चैलेंज. सो आई एम गोइंग टू एंजॉय दिस पोलो गाइज. यू गाइज एंजॉय योर डिनर एंड इफ यू आर प्लेइंग समथिंग आई विश यू ऑल द बेस्ट. आई विल सी यू ऑन, दैट्स राइट, थर्सडे. सी यू ऑन थर्सडे गाइज. पीस, मच लव, टेक केयर.